अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अपने बर्ड्स के साथ एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज की वीडियो दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह अपने बर्ड्स को अंडों पर ला सकते हैं। आपको मैं कुछ टिप्स बताऊंगा जिस पर आप अपने बर्ड्स को अंडों पर ला सकते हैं। तो आपने वीडियो को बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। तो बात कर लेते हैं अपने पहले पॉइंट की, जो कि है हमारे बर्ड्स के मेल और फीमेल का फ़र्क और उनकी एज। तो इस पर मैं एक मुकम्मल वीडियो बना चुका हूं। तो आपकी आसानी के लिए आपको छोटा सा हिंट देता चलूं कि जो सा हमारा मेल होगा उसकी जो सी नोज़ होगी वो बिल्कुल पर्पल कलर की होगी, और जो सी फीमेल होगी उसकी जो सी नोज़ होगी वो वाइट या ब्राउन कलर की होगी। तो ये जो आप पिक देख रहे हैं इसमें आपको बिल्कुल कन्फर्म हो जाएगा कि इसमें मेल कौन सी है और फीमेल कौन सी है। अगर आपके बर्ड्स मेल और फीमेल कन्फर्म नहीं हैं तो आपके बर्ड्स कभी भी ब्रीडिंग की तरफ नहीं आ सकते। तो इसके बाद बात कर लेते हैं अपने बर्ड्स की एज के बारे में। तो आपके बर्ड्स की जो सी ब्रीडिंग की एज होनी चाहिए वो 6 से 8 महीने तक ज़रूरी होनी चाहिए। अगर आपके बर्ड्स की एज 6 महीने से कम है तो आपके बर्ड्स कभी भी ब्रीडिंग की तरफ नहीं आएंगे। तो यहाँ पर सवाल भी हो सकता है कि हमें कैसा पता चलेगा कि हमारे बर्ड्स की उम्र 8 से 6 महीने हो चुकी है। तो ये आप जो पिक देख रहे हैं इसके अंदर आप बर्ड्स की आंख को दे सकते हैं, उसके अंदर एक रिंग आएगा। जब आपके बर्ड्स की उम्र 8 से 6 माह तक हो जाएगी तो आपके बर्ड्स की आंख में एक रिंग आ जाएगा, जिससे आप पहचान सकते हैं कि आपके बर्ड्स ब्रीडिंग के काबिल हो गया है। तो बात कर लेते हैं अपने सेकंड पॉइंट की, जो बर्ड्स का केज है वो आपने हिलाना नहीं है, एक ही जगह पर रखना है। तो बर्ड्स का जो सा केज होगा ये नहीं है कि आप सुबह एक बर्ड्स का जो सा केज वो एक जगह पर रखें तो शाम को आप दूसरी जगह पर रख लें। तो इसकी वजह से आपके बर्ड्स डिस्टर्ब हो जाएंगे और कभी भी ब्रीडिंग की तरफ नहीं आएंगे। तो बात करने का मकसद ये है कि जब भी आप बर्ड्स लेकर आएँ उनका जो सा केज है वो एक ही जगह पर रखें, ताकि अब आपके बर्ड्स डिस्टर्ब ना हो और ब्रीडिंग की तरफ आएँ। तो अगर आप अपने बर्ड्स के केज को नहीं हिलाएंगे तो इंशाल्लाह मैं आपको गारंटी देता हूँ आपके बर्ड्स 10 से 20 दिनों में ब्रीडिंग की तरफ आ जाएंगे। जो हमारे वीडियो का मेन पॉइंट है वो आपको मैं बताऊंगा इंशाल्लाह एंड पर। तो बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की। हमारा नेक्स्ट पॉइंट जो है अपने बर्ड्स के इन्वायरमेंट के मुतालिक है। आप अपने बर्ड्स को अच्छा इन्वायरमेंट देना है, जहाँ पर गर्मियों में हवा भी आती हो और सर्दियों के मौसम में वहाँ पर सूरज की रोशनी भी आती हो। तो इन्वायरमेंट का अच्छा होना बहुत ही ज़रूरी है। आपके बर्ड्स इससे बहुत ही जल्दी ब्रीडिंग की तरफ आते हैं। अगर आप अपने बर्ड्स को अच्छा इन्वायरमेंट नहीं देंगे तो वो बिल्कुल भी ब्रीडिंग की तरफ नहीं आएंगे। तो हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे बर्ड्स का इन्वायरमेंट अच्छा है या नहीं है, वो इस इन्वायरमेंट में खुश हैं या नहीं हैं? अगर आपके बर्ड्स बाजरा वगैरह या जो आपने खुराक रखी हुई है वो खाकर स्टिक के ऊपर बैठ जाते हैं तो समझ लें कि आपके बर्ड्स इस इन्वायरमेंट में बिल्कुल भी खुश नहीं हैं। तो 3 जगहों पर आप अपने बर्ड्स को रखें। अगर आपके बर्ड्स इधर उधर उड़ने लगें तो आप समझ लें कि हमारे बर्ड्स बहुत ही खुश हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये पॉइंट समझ आया होगा। तो जो सा हमारा नेक्स्ट पॉइंट है वो हमारे बर्ड्स के मटकी या बॉक्स के मुतालिक है। तो ये जो आपको मैं पिक दिखा रहा हूँ इसके मुतालिक आप मटकी या बॉक्स लगाना है। अगर इससे छोटा होगा तो आपके बर्ड्स डिस्टर्ब होंगे। तो इंशाल्लाह इसकी मुकम्मल जो सी डिटेल है मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा कि आपकी मटकी आपने किस तरह लगानी है। तो बात कर लेते हैं अपने इस वीडियो के मेन पॉइंट की। वो हमारे बर्ड्स की प्राइवेसी के मुतालिक है कि आपने अपने बर्ड्स को प्राइवेसी देनी है। अगर आप अपने बर्ड्स को प्राइवेसी नहीं देंगे तो आपके बर्ड्स कभी भी ब्रीडिंग की तरफ नहीं आएंगे। तो प्राइवेसी का होना बहुत ज़रूरी है। तो जो सा आपके बर्ड्स का केज है वो अपने ऐसी जगह पर रखना है जहाँ पर लोगों का आना जाना बहुत ही कम हो। अगर आप अपने बर्ड्स को प्राइवेसी देंगे तो आपके बर्ड्स का जो सा पेयर है वो बहुत ही जल्द लगेगा और आपके बर्ड्स ब्रीडिंग की तरफ बहुत ही जल्द आएंगे। जो सी मैंने आपको टिप्स बताई हैं, अगर आप इन तमाम टिप्स पर अमल करेंगे तो इंशाल्लाह 100% आपके बर्ड्स 10 या 20 दिनों में ब्रीडिंग की तरफ आ सकते हैं। तो इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ, आप अपने बर्ड्स को सॉफ्ट फूड भी दिया करें। इसकी वजह से इसका फ़ायदा ये होगा कि आपके बर्ड्स जो हैं हेल्दी होंगे और एक्टिव रहेंगे। यार जो सी सॉफ्ट फूड है ना, उसमें आप अपने बर्ड्स को उबले हुए चावल हो गए, छली हो गई, इसके साथ साथ रोटी भी भिगोई हुई गंदम भी दे सकते हैं, पालक हो गई, धनिया हो गई, और भी बहुत सारी चीज़ें। मैं इंशाल्लाह इस पर मुकम्मल वीडियो बनाऊँगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ आई होगी कि आपके बर्ड्स किस तरह अंडों पर आ सकते हैं। अगर आप इन टिप्स पर अमल करेंगे तो इंशाल्लाह आपके बर्ड्स बहुत ही जल्द ब्रीडिंग की तरफ आएंगे। तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताया करें कि आपको किस तरह की वीडियो चाहिए। तो इंशाल्लाह मैं बहुत ही जल्द उस तरह की वीडियो लेकर आया करूँगा। तब के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।